सो हे गाइस, वेलकम बैक टू दी माय लॉन्ग वीडियो। सो गाइस, आज हम जा रहे हैं करोल बाग। मैं अपना हेलमेट का सामान लेने जा रहा हूँ। बाकी आप मेरी बाइक चेक करिए, मैंने अपनी बाइक में अपना नाम लिखवाया है, अपनी यूट्यूब चैनल का नाम। बहुत दिनों से सोच रहा था मैं कुछ ना कुछ नाम लिखवाऊँ, पर मैं लिखवा नहीं पा रहा था। और बाकी मेरे साथ मेरा दोस्त आया तरुण। हाँ तो गाइस, अब चेक करिए, ये देखो, ये मेरा यूट्यूब चैनल का नाम मैंने अभी लिखवाया हुआ है। तो आप बताओ कैसा लगा। बाकी मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि और का नाम लिखवा सकता हूँ मैं अपनी बाइक में। बाकी मेरा दोस्त है ये तरुण, ये मेरे साथ आया है। ये हॉस्पिटल गया था तो सोचा इसको लेके आ जाता हूँ, इसी को लेके आऊँ। तो गाइस, अभी मैं यहाँ से निकल चुका हूँ करोल बाग के लिए। गाइस वैसे यार इधर की जगह देखो कितनी प्यारी, दोनों साइड से पेड़ आ रहे हैं, कितनी प्यारी जगह है यार। ऐसी ऐसी जगह है दिल्ली में भी बहुत प्यारी प्यारी। बस यही यहाँ पे जितने भी ऐसी प्यारी जगह होती है ना, अच्छी जगह होती है, वहाँ पे सब सरकारी ये बने होते हैं। यहाँ पे मतलब चुप रहा पॉलिटिकल लोग रहते हुए हैं, यहाँ पे बाहर के लोग रहते हुए हैं। पर जगह कितनी प्यारी है भाई, चेक करो आप। तो भाई आपको एक चीज़ दिखाता हूँ यार, ये जो बंदा जा रहा है आगे बाइक पे, जिसके पीछे लड़की बैठी है, इसने कैमरा देख के भगाने लगा है बाइक। सोच रहा होगा रेस कर रहा है। ये देखो कैसे चला रहा गाड़ी। पता नहीं क्या सोच के भगा रहा है ये कैमरा देख के गाड़ी भगा रहा है। गाइस ऐसा कभी मत करा करो। सोच रहा है रेस कर लेंगे हम, यार हम नहीं करेंगे पर कैमरा बंद होने के बाद। तो गाइस, अभी फिलहाल मैं रॉन्ग आ चुका हूँ थोड़ा सा। यहाँ से रास्ता थोड़ा गलत पकड़ लिया। गूगल मैप ने बहुत घुमाया है यार। पता नहीं गूगल मैप के भरोसे क्यों चलता हूँ मैं। पता नहीं कौन से रास्ते से ले जा रहा है। यहाँ भी जंगल है, वहाँ भी जंगल है, दोनों साइड। खैर कोई नहीं, चलते हैं। 15-20 मिनट का रास्ता और बचा है, पहुँचने वाले हैं अपन करोल बाग। पर बहुत ज़्यादा रॉन्ग आ गया हूँ यार मैं। इंडिया गेट के दो राउंड लगा दिए इसने, गूगल मैप ने। खैर कोई नहीं, चल रहे हैं। पर जहाँ से भी ले जा रहा है भाई, रास्ते बड़े प्यारे प्यारे आ रहे हैं यार, कुछ भी कहो। ऐसे रास्तों पे तो सुपर बाइक हो, मज़ा ही अलग हो। तो गाइस, फिलहाल मैं भी पहुंच चुका हूं करोल बाग मार्केट। तो बाइक मार्केट ढूंढ रहा हूं, कहां पर है बाइक मार्केट। तो नहीं, देखते हैं फिलहाल है कहां पे बाइक मार्केट। तो ढूंढ तो रहे हैं, कहां है ब्लू बोर्ड। अच्छा ये रही ना, यहां से जाना है मैं अंदर। ठीक है, इस बार हम थोड़ा लंबा घूम के आगे, तो हमको थोड़ा पता नहीं चल रहा बाइक मार्केट कौन सी है। हाँ ये देखिए आ गई बाइक मार्केट। नहीं क्या कराना, अरे कुछ नहीं करवाना अभी। बाइक मार्केट अभी पूछ लियो, रुक जा। बुलेट चाहिए ना तेरे को, ले लियो। देख लियो। तो फिलहाल गई अभी हम 100-350 का लेग गार्ड क्रैश गार्ड मिल चुका है। ये रहा क्रैश गार्ड। वैसे बहुत ही हैवी, वैसे बहुत हैवी है ये उठाने में। और अगर आपको एक क्रैश गार्ड चाहिए तो आप करोल बाग मार्केट जा सकते हैं। ये है भाई की दुकान का नाम है जीत ग्राफिक्स। तो भाई की दुकान से आप ले सकते हैं। बाकी और मैंने इसके साथ साथ हेडलाइट ये लिया है अपनी कैमरे की, हेलमेट के लिए लाइट लिया। तो फिलहाल गाइस, मैं इधर से सामान लेके निकल चुका हूँ। और बाइक की दुकान ये है जीत ग्राफिक्स की बाइक की दुकान है। अगर कुछ भी सामान लेना हो तो ले सकते हो आप लोग यहाँ से। तो फिलहाल गाइस, अभी हम यहाँ से निकल चुके हैं। भाई वैसे बढ़िया तरीके से सामान, मेरे को जो चाहिए था मेरे को भी अपना सामान मिल गया, और बाइक के लिए जो चाहिए था वो भी मिल। और अगर आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। और आने वाले टाइम में भी आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहेगी। तो गाइस मिलते हैं, चलिए बाय।